सो गाइस फाइनली अभी हम लोग बानर लोडिंग पॉइंट पहुंच चुके हैं दोस्तों। माँ ठाकुरानी राइस मिल भाई लोग लोडिंग चालू किए हैं, देख सकते हो गाइस। लोड भी हो रहा है, भाई लोग देख सकते हो लेके डाल रहे हैं माल गाड़ी में। और गाइस लोडिंग होने के बाद दोस्तों ऐसे निकलेंगे बरहमपुर के लिए। और गाइस ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए भाई एक लाइक एक कमेंट कर दो यार, एक सब्सक्राइब कर दो। अगले वीडियो के लिए लाइक करके रखो। देख सकते हो गाइस लोडिंग मेरा चालू हो चुका है, भाई लोग भी लोडिंग में लग चुके हैं, देख सकते हो।